लोग सीलिंग फैन की वायरिंग करने जाते लेकिन सीलिंग फैन की वेंडिंग जला लेते। आज की इस वीडियो में मैं आपको सीलिंग फैन की वायरिंग कैसा करते सिखाता हूँ। रेड वायर जो है कॉमन रहता, येलो वायर रिवर्स, ब्लैक वायर फॉरवर्ड। कैपेसिटर जो रहता ब्लैक और येलो वायर में लगता। फिर उसके बाद जो करंट के दो वायर आते, एक न्यूट्रल एक फेज। रेड में फेज लगाना, ब्लैक में न्यूट्रल लगाना, फिर उसके बाद फैन आपका चालू हो जाता। बस इसी तरह आप जो है सीलिंग फैन की वायरिंग कर सकते कैपेसिटी चेंज करके आसानी से घर बैठे बैठे।